फैन का उपयोग तो हम सभी करते हैं, लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि फैन को फैक्ट्री में कैसे बनाया जाता होगा? नहीं तो चलो देखते हैं। सबसे पहले स्टील की प्लेट को लाया जाएगा। उसके बाद मशीन से सभी छेद में पीवीसी के टुकड़ों को लगाकर कॉपर के तार से वेल्डिंग करी जाएगी। अब वेल्डिंग किए गए तार को बाहर से प्लास्टिक के तार के साथ कनेक्शन कर दिया जाएगा। अब इस प्लेट के बीच वाले रोड को लगा दिया जाएगा। अब इसके बाहरी साइड पर ऑयल को लगाकर फिर इसके ऊपर वाले कवर लगाकर स्क्रू से कस दिया जाएगा। अब कैपेसिटर को लगाकर चेक किया जाएगा कि फैन अच्छे से चल रहा है या नहीं। अब इस पर कंपनी का स्टिकर को लगाकर इसको पैक कर दिया जाएगा।